तो हेलो फ्रेंड, मैं किशन और आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम रिपेयर करेंगे एक सोल्डरिंग आयरन। तो फ्रेंड, ये सोल्डरिंग आयरन 60 वाट का है, लेकिन हमारे पास 60 वाट का हीटिंग एलिमेंट नहीं मिला। तो फ्रेंड, ये हमारे पास है 15 वाट का हीटिंग एलिमेंट। एक फ्रेंड 15 वाट का हीटिंग एलिमेंट किसी भी इलेक्ट्रिक शॉप से आपको 10 से 15 रुपये के बीच में मिल जाएगा। फ्रेंड, ये हीटिंग एलिमेंट हम इस 60 वाट के सोल्डरिंग आयरन में लगाएंगे। इसके लिए फिर हम इसको लगा लेते हैं। इसके अंदर होता है ये कॉपर का एक रॉड जो कि हीट होता है और ये सोल्डरिंग वायर को अच्छे से मेल्ट करता है। फ्रेंड, ये हमारे पास है 15 वाट का हीटिंग एलिमेंट। हम 15 वाट का इसमें हीटिंग एलिमेंट लगाएंगे। पहले इसको हम पीछे से खोल देंगे और इसमें हीटिंग एलिमेंट को हम लगा देंगे। इसको इसके अंदर डाल के इस पॉइंट पे इसको लगा देंगे। दोनों पॉइंट पे इसको ऐसे लगा देंगे। इसको हमने लगा दिया। तो फ्रेंड, अब इसमें सिंपल से हम इस कॉपर के रॉड को लगाएंगे। तो फ्रेंड, कॉपर के रॉड को लगाने से पहले हमें ये लोहे का ये जो होता है ये इसको लगाना है। तो फिर इसके अंदर इसको लगाएंगे। एक है स्क्रू, तो स्क्रू को भी इसमें लगा के टाइट कर देंगे और ये फ्रेंड हो जाएगा अच्छे से। फिर से हम इसको इसमें लगा के टाइट कर देंगे और ये अच्छे से वर्क करने लगेगा फिर से पहले जैसा। फिर मैं इसको अच्छे से लगा देंगे। फ्रेंड, ये हो चुका है रिपेयर और इसमें हम सीधा डायरेक्ट 220 वोल्ट AC लगा दिए और ये फ्रेंड हीट हो रहा है। तो देखते हैं इसमें ये वर्क करता है या नहीं। तो फ्रेंड, ये मेल्ट नहीं कर रहा है। इसको हम सैंड पेपर से इसको हल्का रख देंगे। ये हीट हो चुका है और ये अच्छी तरीके से वर्क भी कर रहा है। तो थैंक यू फ्रेंड, ये वीडियो देखने के लिए और भी ऐसे इलेक्ट्रॉनिक से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।